जब भी तुम उंगलियां चटकाते हो, क्या तुम्हारे दिमाग में ये ख्याल आता है कि कहीं इससे आर्थराइटिस तो नहीं हो जाएगा? लेकिन सच्चाई कुछ अलग है। वो टक की आवाज तुम्हारी हड्डियां नहीं निकालती। असल में ये आवाज सिनोवियल फ्लूइड में बने गैस बबल्स के अचानक फटने से आती है। साइनोवियल फ्लूइड एक लुब्रिकेंट फ्लूइड होता है जो साइनोवियल जॉइंट्स में पाया जाता है। इसका मुख्य कार्य जॉइंट्स में लुब्रिकेशन, शॉक अब्जॉर्प्शन और कार्टिलेज को न्यूट्रिशन देना है। जब तुम जॉइंट्स को खींचते हो तो दबाव बदलता है और वहाँ गैस बबल्स बनते हैं जो फटते हैं। बस वही आवाज है। आर्थराइटिस के कई कारण हैं, जैसे कि कार्टिलेज डिजेनरेशन, ऑटो इम्यून रिएक्शंस, एज और जेनेटिक फैक्टर्स, न कि उंगलियां चटकाना। हाँ, अगर आप दिन भर उंगलियां चटकाते रहोगे तो सॉफ्ट टिश्यू इरिटेशन या ग्रिप स्ट्रेंथ में थोड़ी कमी आ सकती है, लेकिन आर्थराइटिस जैसी सीरियस डिजीज इससे नहीं होती। फॉलो मेड टॉक्स फॉर मोर हेल्थ इन्फॉर्मेशन।